ये वीडियो देखी होगी जिसमें एक टाइगर मगरमच्छ का शिकार कर रहा है, लेकिन नोटिस करने वाली बात ये है कि ये टाइगर नॉर्मल टाइगर से बिल्कुल अलग है। ये इतना ज्यादा कमजोर है कि इसके शरीर की एक एक हड्डी साफ साफ गिनी जा सकती है। दरअसल इसका नाम T-84 एरोहेड है। ये भी एक बेहद पावरफुल और शिकार करने में माहिर टाइग्रेस थी, लेकिन समय बदला और इसकी परिस्थिति खराब होते चली गई। जब एरोहेड दिन पर दिन कमजोर पड़ने लगी तो इसने धीरे धीरे खाना पीना छोड़ दिया और ये पूरे दिन सिर्फ लेटी रहती थी, क्योंकि शरीर में इतनी भी ताकत नहीं बची थी कि ये कुछ कदम चल भी सके। समय बीता गया और हालात और भी ज्यादा खराब होते चले गए। एरोहेड की एक बेटी भी थी जिसको आज के दिन कुंद्रा हिल्स टाइगर रिजर्व फॉरेस्ट में शिफ्ट भी किया जा रहा था, और जैसे ये अपनी बेटी से आखिरी बार मिलती है उसी दिन ये अपने प्राण